दोस्तों आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे पोको X3 पोको X3 Pro के बारे में। अगर आपके पास पोको X3 Pro है, ये जो है अपडेट के बाद जैसे ही आप अपडेट कर लेते हो MIUI 13 अपडेट कर लेते हो, उसके बाद जो है सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो इसमें आ रहा है कि साउंड नहीं आ रहा है। मतलब ये इसमें डुअल स्पीकर है, दोनों में साउंड नहीं आ रहा है। कभी कभी साउंड आ जाता है, कभी कभी जो है साउंड नहीं आता है। अगर वैसे ही कुछ दिन आप चलाते हो उसके बाद जो है फ्रंट कैमरा बंद हो जाता है। मतलब ये जो दो प्रॉब्लम मैं बता रहा हूँ ना, हर एक डिवाइस में आ रहा है और मैंने ऑलरेडी इसके बारे में वीडियो डाला हुआ है और उसमें भी देख के बहुत सारा व्यूअर जो है कमेंट करते हैं, भाई हम लोग क्या करें, कहाँ से रिपेयरिंग करें और कितना पैसा खर्चा होगा, ऐसा बहुत सारा कमेंट आता है। तो मैं सोचा और एक वीडियो बना देता हूं और आपके लिए एक डिटेल्स वीडियो बनाता हूं कि एक्चुअली में क्या होता है और क्या नहीं होता है, और आप जो है क्या इसको कम पैसा में जो है बना सकते हो या नहीं, या मदरबोर्ड चेंज करना चाहिए, सब कुछ इस वीडियो में डिटेल्स में बताऊँगा। वैसे से एक मैं टेक्नीशियन हूँ, मोबाइल रिपेयर करता हूँ, इसलिए वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा वीडियो आपको हमेशा मिलता रहेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे ही आप MIUI 13 अपडेट कर लेते हो ना, इसमें जो है एक प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाता है कि साउंड का प्रॉब्लम। कुछ दिन यूज करने के बाद, 2-4 दिन 5 दिन यूज करने के बाद ये जो है प्रॉब्लम आता है। उसके बाद फिर कुछ दिन यूज करने के बाद फ्रंट कैमरा जो है बंद हो जाता है, फ्रंट कैमरा नहीं आता है। दोस्तों ये आप सोच सकते हो कि अपडेट के बाद जो है मेरा प्रॉब्लम आया, तो ये जो है अपडेट का प्रॉब्लम है। दोस्तों पहले मैं आपको एक छोटा सा सजेशन बोल रहा हूँ, पहले आप ये चीज़ करके देखो, बाद में क्या करना है स्टेप बाय स्टेप में बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपका अपडेट करने के बाद ऐसा वाला प्रॉब्लम आया है तो कोई भी रिपेयरिंग शॉप में जाओ और उसको बोलो कि मेरा जो सॉफ्टवेयर है उसको डाउनग्रेड कर दो। ठीक है दोस्तों, ध्यान से सुनना, सॉफ्टवेयर को डाउनग्रेड कर दो। जब वो डाउनग्रेड कर देगा तो आपका जो MIUI 13 वर्जन था वो 12 में आ जाएगा। हो सके तो आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाए। ठीक है दोस्तों, मैं ऐसा करके अभी तक तो सक्सेस नहीं हुआ, या तो मैंने अभी ट्राई भी नहीं किया। आप एक बार ट्राई कर सकते हो, क्योंकि उसमें कोई मोबाइल डेड होने की चांस नहीं रहता है, या तो मोबाइल का मदरबोर्ड खराब होने का चांसेस नहीं रहता है। तो आप कोई भी रिपेयरिंग शॉप में जाके इसका सॉफ्टवेयर को डाउनग्रेड कर सकते हो। अगर उसमें हो जाता है तब तो ठीक है, उसके बाद अगर नहीं होता है तो इसका CPU का बर्निंग करना पड़ता है। मतलब CPU इसको निकाल के फिर इसको सही से लगा देने से ये जो प्रॉब्लम है सोल्यूशन हो जाता है। दोस्तों अगर आपका सॉफ्टवेयर डाउनग्रेड करने में नहीं होता है तो आप जाके CPU का काम करा सकते हो कोई अच्छा रिपेयरिंग शॉप में जो कि IC का काम करता है। और इसका जो कॉस्ट है 1500 से 2000 रुपया कॉस्ट आता है। अगर आप ऐसा चाहते हो कि आप अपना मोबाइल को पूरी ठीक कर लो तो कोई अच्छा रिपेयरिंग शॉप में जाके देख सकते हो। और अगर आपने दूसरा कोई इधर उधर के रिपेयरिंग शॉप में दिखाया तो आपका टोटली मोबाइल जो है डेड होने का चांसेस रहता है, क्योंकि अगर हीट लगा दिया अच्छा से तो आपका मदरबोर्ड जो है टोटल डैमेज होने का चांसेस होता है। उसके बाद तो आप मदरबोर्ड का प्राइस जानते हो, 5-6 हज़ार 7 हज़ार 8 हज़ार रुपये आपका मदरबोर्ड का कॉस्ट आ जाएगा। तो यही था दोस्तों, कितना पैसा खर्चा हो गया मैं बता दिया दोस्तों, कितना पैसा खर्चा होगा वो भी बता दिया, और क्या क्या स्टेप बाय स्टेप आप करना चाहिए वो भी मैंने बता दिया। सब कुछ इसमें बता दिया आपको, और कोई भी कमेंट में कुछ बोलने का जरूरत नहीं। मैं जो दोनों चीज़ आप सबसे ज़्यादा पूछ रहे हो उस दोनों चीज़ के बारे में मैंने बता दिया। आप इस चीज़ को फॉलो कर सकते हो, जैसे ही आप कर लोगे तो आपका मोबाइल परफेक्टली ठीक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यही था आज का वीडियो में। अगर आपको ये जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग का दोस्त लोग के साथ शेयर करना। अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि आगे ऐसे मोबाइल के बारे में अच्छा वीडियो आपको इस चैनल में मिलता रहेगा दोस्तों। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।